तो इस टाइम 939 जो कैदी हैं वो फायर फाइटर टीम के साथ, अमेरिकन और जो गैर मुल्की फायर फाइटर टीम है उनके साथ मिलकर ये आग बुझाने के अमल में मसरूफ़ हैं। और इस टाइम मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ कि 37,000 एकड़ अराजी इस टाइम जल कर खाकस्तर हो गई है लॉस एंजलिस में, और आग जो है वो अभी 23% उस पर काबू पाया गया है। बाकी अभी तक कोशिशें जारी हैं और वो कह रहे हैं कि इंशाल्लाह जल्दी ही काबू पा लेंगे, क्योंकि इस टाइम हवा जो है वो बहुत तेज़ है। हवा की तेज़ी के बायस आग जो है वो दिन ब दिन फैलती जा रही है।